ओपीडी में बहुत सारे पेशेंट आते हैं, पूरी कंडीशन दिखा देते हैं, घुटना दिखा देते हैं, सब ठीक हो जाता है और फिर लास्ट में एक सवाल लेके आते हैं, डॉक्टर साहब मेरे घुटने से टक-टक आवाज़ आती है। क्या ये डरने वाली बात है? ये होता क्यों है? और इसके लिए मुझे क्या करना है? बेसिकली घुटने के अंदर टक-टक आवाज़ आना बहुत आम चीज़ है, नॉर्मल चीज़ है। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, या तो पटेला आपका नीचे की हड्डी से घिस रहा है, या पटेला के नीचे जो फैट पैड आ रहा है वो अटक रहा है, या समटाइम्स घुटनों के अंदर फ्लाइका नामक एक साइनोवियल फोल्ड होता है जो कभी-कभी घुटने पर रब करता है, तो वो आवाज़ जनरेट करता है। अगर घुटना सिर्फ आवाज़ जनरेट कर रहा है तो उसके लिए बिल्कुल भी परेशान ना होइए। हाँ, अगर आवाज़ के साथ आपको दर्द भी महसूस हो रहा है या आपके घुटने की मूवमेंट में रिस्ट्रिक्शन फील हो रहा है, तो डेफिनेटली ये वरीसम कॉज है। इसके लिए आगे आपका एक्सरे एमआरआई करके इवैल्यूएट करके फर्दर ट्रीटमेंट आपकी प्लान की जा सकती है।